The beauty and strength of our country is a strong institution. That's our media. And I want to thank you for promoting Jammu and Kashmir and supporting our efforts always. Maharashtra has always been our best friend in difficult times. In particular, the travel trade of Maharashtra has shared a historical relationship with people and travel trade of Jammu and Kashmir. Our great leader, the tourism visionary, Janab Mufti Muhammad Saeed, always had a hope in Maharashtra and Gujarat. We are again here, under the leadership of our Honorable Chief Minister Sahiba, to refresh that bond of eternal relationship between us. We are grateful for your presence here, and before taking you to visual journey of beautiful Jammu and Kashmir, I request you to contribute for promoting the beautiful Jammu and Kashmir, the crown of incredible India. Thank you. Mehbooba Mufti ji here to invite you all to really become the participate and contribute actively to recreating the magic that is Kashmir. You saw the natural beauty, but what we need is now for each one of you to send this message across, to become ambassadors for our state so that we have the largest number of tourists coming into J&K. The Chief Minister, the Honorable Chief Minister, often says that Jammu and Kashmir is safer than almost any destination in India, despite the troubles. And I can say this, I can vouch for this from my personal experience, that not only is the natural beauty breathtaking, not only is the hospitality legendary, but today you can visit the Kashmir Valley, Jammu and Kashmir, with the kind of security and safety that you can imagine anywhere in the world. Why go to Switzerland when you have Jammu and Kashmir? And Bollywood has always been a great ambassador for Kashmir, and become once again those ambassadors, those brand ambassadors, and let's recreate that magic under the leadership and vision of Madam Mehbooba Mufti. Thank you very much for being here. And Imran Khan, who has invited many of our veteran actors, Akbar Khan Sahab, Raza Murad Sahab, Ranjit Ji, Farida Jalal Sahiba, many of you, I mean, I have seen all of you throughout my life, Kiran Kumar Ji. I'm sorry if I miss someone's name, I'm so sorry for that. Aur yahan jo hamare Jammu Kashmir se bhi kuch hamare saath hamare tour se wabasta, tourism se wabasta kuch log aaye hain mere saath, mere tourism department ke jo secretary Farooq Shah sahab, aur bhi mere tourism department ke officers Shahid sahab, Mehmood Shah sahab, mere apne office ke jo hamare mere political secretary Amitabh Mattu sahab, aur mere apne staff ke jo hamare saath OST aur बाकी लोग जितने भी मेरे साथ हैं, हशमत साहब, और ख़ासकर जितने भी यहाँ आए हैं मीडिया के लोग, इस वक्त सबको मेरी तरफ से सलाम आदाब, थैंक यू। वो यहाँ आए थे पौने दो साल पहले और कोशिश की थी कि जो कश्मीर में जो एकदम से सन्नाटा छाया हुआ है, तो यहाँ के आपके लोगों से, वो फिल्म इंडस्ट्री के लोगों से भी मिले, बाकियों से भी मिले, कि उस सन्नाटे को हम मिलजुल के दूर कर सकें। और खुद उनको मालूम नहीं था कि वो खुद ही खामोश हो जाएंगे, तो आज मैं उसी को दोबारा यहाँ आई हूँ, उसी सन्नाटे को ख़त्म करने के लिए, आप लोगों की मदद, आपसे मदद मांगने के लिए। कश्मीर की तारीफ करना कोई, मेरे ख्याल में कोई बात नहीं है, कश्मीर की मैं क्या तारीफ करूं। माय फादर यूज्ड टू से कि अगर हर मजहब में कहते हैं अच्छा काम करोगे तो जन्नत में लेके जाएंगे, स्वर्ग में लेके जाएंगे, यानी उससे कि मुझे मालूम नहीं कि वो जन्नत के इतनी खूबसूरत होगी जितना हमारा कश्मीर है। अनफॉर्चुनेटली कुछ हालात ने ऐसा
करवट बदली और कुछ हमारे मीडिया लोगों की भी हमारे ऊपर मेहरबानियां होती हैं कि अगर किसी कोने में एक इंसिडेंट हो जाता है तो ऐसा लगता है कि जैसा खुदा ना खास्ता सारा जम्मू कश्मीर जोन फायर। जम्मू में कुछ नहीं होता, जम्मू में सब ठीक ठाक है, लद्दाख सब ठीक ठाक है, कश्मीर में भी किसी कोने में कुछ होता है तो पर सारा जो हमारे लोगों के साथ हमारा ताना बाना होता है टूरिज्म के हवाले से वो सब टूट जाता है। तो आज मैं इतना ही कहूँगी, मैंने देखी कुछ उन्होंने फिल्में बनाई तो मुझे आप लोगों की मदद चाहिए। आई वांट टू सी द किड्स ऑफ कश्मीर अगेन चेजिंग बर्ड्स बीज एंड बटरफ्लाइज रादर देन पिकिंग अप यू नो स्टोन्स एंड थ्रोइंग इट एट ईच अदर। सो उसमें मुझे आपकी मदद की जरूरत है। यहाँ हमने देखा कि हमारे यहाँ जितने भी सिक्योरिटी फोर्सेस पुलिस के लोग या दूसरे हमारे जम्मू कश्मीर के लोग जिन्होंने बहुत कुर्बानियाँ दी पिछले 20-25 साल में जम्मू कश्मीर को इकट्ठा एक साथ और यहाँ मुल्क के साथ जोड़े रखने में, और मैं देखती हूँ कि आप लोग बहुत इमोशनल हो जाते हैं, हम सब इमोशनल हो जाते हैं जब हम देखते हैं कि कोई इस किस्म से कोई वाकया हो जाता है जिसमें हमारा कोई आर्मी का जवान अभी शादी नहीं होती, इंगेजमेंट होती है, माना जाता है उसकी बॉडी लेके आते हैं, या कोई पुलिस का आदमी या कोई कश्मीर का कोई जम्मू का आदमी। मेरा ये है कि द बिगेस्ट ट्रिब्यूट दैट यू कैन पे द पे टू द मेमोरीज ऑफ दीज यू नो नॉट योर्स इज की मेक इट अ पॉइंट दैट यू आर गोइंग टू विजिट कश्मीर दिस ईयर। दैट इज द बिगेस्ट, दैट इज द बिगेस्ट ट्रिब्यूट। अभी हमारा अप्रैल में हमारा जो है ट्यूलिप गार्डन खुलने वाला है, ट्यूलिप्स आने वाले हैं, 15 दिन का हमारा वहाँ जो है एक उसमें ट्यूलिप फेस्टिवल होने वाला है। उसके बाद अभी ब्लॉसम्स भी आने वाले हैं। सबसे मुझे तो ब्लॉसम्स जब स्प्रिंग होता है सबसे अच्छा लगता है क्योंकि हर जगह फूल ही फूल होते हैं। तो मेरी आप सबसे ये गुजारिश है, मैं यहाँ आई हूँ, आई थी एक तो इंडिया टुडे कॉन्क्लेव था, दूसरा मेरे फादर कुछ यहाँ कुछ इंडस्ट्री लेस से भी मिले थे तो मैं उनसे भी मिली, मैंने उनसे पूछा बात की एंड आई एम हैप्पी टू से बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है। और आज यहाँ इमरान खान साहब ने एक अच्छी मूवी बनाई है सरगोशियाँ, जिसको उन्होंने मुझे गुलमर्ग में दिखाया। तो मुझे लगता है कश्मीर क्या है, द सोल ऑफ कश्मीर ही हैज बीन एबल टू यू नो डिपिक्ट इट, और कश्मीर की खूबसूरती को उन्होंने और भी चार चांद लगाए। आज मुझे मौका मिलेगा उसको भी यहाँ दिखाने का, उसका ट्रेलर दिखाने का। तो इफ देयर आर एनी क्वेश्चंस बट प्लीज, आज मैं सिर्फ यहाँ आप लोगों को दावत देने आई हूँ। अगर पॉलिटिक्स को किसी हद तक इससे बाहर रखा जाए तो आई एम वेरी थैंकफुल फॉर एवरी ट्रेनिंग सेशन। सवाल पूछना चाहते हैं आप, मैं तैयार हूँ पूछने के लिए। या जी जी बिल्कुल, थैंक यू सो मच। मैं सिर्फ यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ If you can organize something, I'm ready to give you the land and water voice, you know, logical support you need, I'm ready to listen. Bilkul, aap aaiye, aap, you know, you can get in touch with my, ye aapko number de denge yahan par, Sarat saab, aap number inko de dijiye, you know, he will give you an email and then we can get in touch. Of course, school is, I said, you know, I won't see us kids again smiling. बिल्कुल बिल्कुल, उनके पेरेंट्स आएंगे बोर्डिंग स्कूल वगैरह। लेट्स सी इट हैपनिंग। थैंक यू सो मच। सर हमने भी इंट्रोड्यूस किया। सॉरी, मैं आपसे ये अर्ज करना चाहूँगा, अभी एक बच्ची जिसने आमिर खान साहब की नजर में काम किया, बहुत ही ज़्यादा उसकी इंप्रेसिव परफॉर्मेंस रही है। मैं समझता हूँ कि कश्मीर में बहुत ज़्यादा टैलेंट है, एक्टिंग टैलेंट भी है, लेकिन उसे टैप नहीं किया गया है। बहुत बासलाहियत है लेकिन जब तक मौका नहीं मिलेगा, जब तक वो अंतर्राष्ट्रीय हीरों को तराशा नहीं जाएगा, तब तक मैं समझता हूँ कि बात नहीं बनेगी। तो मैं अपनी तरफ से आपको ऑफर करना चाहता हूँ, मैं फिल्म एंड टेलीविजन इंस्टीट्यूट का एक तालिब इल्म रह चुका हूँ और वहाँ 5 साल मैंने कोच भी किया है। मैं चाहता हूं कि वॉलंटरी में अपनी सर्विसेज देना चाहता हूं वहां के बच्चों को, एक्टिंग में वहां आके उनको ट्रेन करना चाहता हूं, वॉइस एंड स्पीच डिक्शन। ये मैं आई वुड लाइक टू ऑफर माय सर्विसेज टू
ऑफ अ यंग बडिंग एक्टर, तो ये मेरा एक आपको एक बड़ा ही हम्बल सा प्रपोजल है। थैंक यू सो मच। इनफैक्ट मेरा जो छोटा भाई है तसद्दुक हुसैन, आई थिंक बहुत सारे लोग आप उसको जानते होंगे, जिसने ओमकारा शूट की है। इनफैक्ट ही हैज बीन डिस्कसिंग योर प्रपोजल कि हम श्रीनगर के नजदीक किसी गांव को फिल्म सिटी में कन्वर्ट करें, ताकि ये जो हमारा जो अपना एक तो यंग टैलेंट है उसको प्रमोट कर सके, और उसके साथ साथ जो बाहर से लोग शूटिंग के लिए आते हैं उनके लिए दिक्कत हो जाती है, तो सारा कुछ हम उनको वहाँ प्रोवाइड कर सके। और उसमें मुझे लगता है आपकी बिस्मिल्लाह हो जाए तो नथिंग लाइक दैट। As you rightly said, the best one can do is to pay tribute to all those who have suffered and who have given their lives in whatever fashion. I promise you that very soon I'll be coming up there to shoot a very beautiful film which will be based totally on Kashmir and Kashmiriyat, and the most beautiful areas of your valley and Kashmir will be depicted in that film. I promise you that. Thank you so much. Thank you. Good evening, ma'am. गुड इवनिंग मैम, माय आदाब एंड गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। मैं यहाँ कोई सवाल नहीं पूछ रही हूँ, पर सबको एक जवाब देना चाहती हूँ। इन 2016 दिसंबर आई विजिटेड कश्मीर अलोन व्हेन इट वाज अनरेस्ट, इन स्पाइट ऑफ अगेंस्ट द विश ऑफ माय फैमिली मेंबर्स हु आर डेकोरेटेड आर्मी ऑफिसर्स, दे रिफ्यूज्ड मी, बट आई वेंट अलोन एंड सरप्राइज everywhere. I was the only person, I was the only tourist, not only in my houseboat but the entire Gulf, and I was absolutely safe. And main ye kehna chahungi ki mere kashmir apni ek pehchan dena chahti hu, chirag ke patton pe likhi ayat humein agar sukh ka patta toota to khushbu bankar bikhar jaungi. Well, we already have a tourism policy in place, and we're also
again stress on infrastructure building, but at the same time we're also हमारा जो ध्यान है tourism infrastructure build करने के साथ साथ जो वहाँ के इलाके हैं, you know the areas, can you please sit down, excuse me. Yes, please, बढ़िया. तो हमारा जो बाकी जो जो एरिया है जहाँ हमारा टूरिज्म है, जो हमारी वैसे तो जम्मू कश्मीर में हर जगह खूबसूरत है, पर सबसे ज्यादा हमारा स्ट्रेस है कि उस इर्द गिर्द के जो लोग हैं, दे शुड हैव स्टेक इन टूरिज्म, दे नीड टू बी इन्वॉल्व इन टूरिज्म, सो दैट टुमारो पीस दे ऑल्सो हैव स्टेक इन पीस ऑफ द स्टेट. इसलिए हम जो जितनी भी हमारी प्लानिंग है टूरिज्म के हवाले से, इट्स मोर फोकस्ड ऑन इन्वॉल्वमेंट ऑफ पीपल इन द टूरिज्म. मेरा सवाल आपसे है, अभी जैसे रजा साहब ने कहा कि जब जहरा वसीम का जिक्र करते हैं, जंगल की बात करते हैं, बेहतरीन अभिनय किया, और हमारे देश की हम बात करें तो गुजरात के जैसे अमित जी ब्रांड एम्बेसडर हैं उस स्टेट के, क्या आपको नहीं लगता कि गुजरात में सिर्फ टूरिज्म की बात नहीं, चाहे वो जब मैं लड़कियों की बात करता हूँ, उनकी हौसला अफजाई की बात करता हूँ, किसी एक शख्सियत को बॉलीवुड से जम्मू कश्मीर का ब्रांड एम्बेसडर बनाना चाहिए, अगर और अगर आपको मौका दिया जाए आलिया भट्ट और दीपिका पादुकोण को किसे बनाना चाहेंगे? I will go for one of the Khan brothers. Okay, Salman or Shahrukh? Salman or Shahrukh? Or Amir? If you can, mic me, you can speak. Salman, okay, thank you so much, man. Thank you. Can we have one last question, please? जम्मू कश्मीर से होम टाउन से टेल मी समथिंग अबाउट जम्मू एंड कश्मीर एंड टूरिज्म, बिकॉज जम्मू इज अ ब्यूटीफुल प्लेस, अगर बिकॉज इट्स बेटर इन सीजन है, सो जहाँ पर जम्मू में तो उसके लिए हम क्या करेंगे? जम्मू को एक अलग टूरिस्ट डेस्टिनेशन बना रहे हैं, जिसमें राइट फ्रॉम जम्मू स्टार्टिंग फ्रॉम मुबारक मंडी पूरा सरनसर और दूसरा जितना भी है माता वैष्णो देवी पत्नी टॉप डोडा का इलाका, जो इट्स गोइंग टू बी देयर आर टू और थ्री टूरिस्ट सर्किट्स जो अलग अलग जम्मू के लिए बन रहे हैं. एज यू राइटली सेड कि जम्मू हैज इट्स ओन ब्यूटी, जम्मू हैज इट्स ओन अट्रैक्शन, सो वी आर बिल्डिंग ऑन दैट ऑल्सो. चाहे कश्मीर में अलग लद्दाख में अलग, जम्मू का अलग सर्किट बना रहे हैं. Only questions from the media, no Bollywood questions would be appreciated. पहले तो आप लोग आइए ना, पहले आप लोग तो आइए, पहले आप लोग आइए. वंस आप आके आपको एक कॉन्फिडेंस आता है कि जैसे यू नो गर्ल सेड कि इट्स द सेफेस्ट प्लेस. अब पूरे मुल्क में अगर सबसे ज्यादा कोई सेफ प्लेस स्पेशली फॉर गर्ल्स, इट्स जम्मू एंड कश्मीर. पहले आप क्या करें? दैट्स इट, दैट्स इट. वी हैव अ क्वेश्चन फ्रॉम टाइम्स नाउ. यस यस, प्लीज गो अहेड. Question to all of you would be that Lashkar and Hizbul have put up posters in the valley saying that people should boycott voting. What do you have to say to that? Nothing new about it. It has been happening for the last 20 to 25 years. So we are used to it. Also, about the two clerics who have been missing, if you could tell us about that. And apart from that, of course, the Gilgit issue as well is something that is of a concern at this point of time. How do you see? I think the Home Minister of the country is in a better position to answer this question. And also about India-Pakistan relations, is a time to... Well, I think, you know, we have seen these ups and downs in the past also, even at this point of time. But ultimately, it's Vajpayee's line, you know, we can change your friends, you can't change your neighbors. So we have to do that. That's it, that's it. Thank you. Thank you so much. With this, we will end. With this, we have to close the media question. Hello, good evening everybody. It's very, very foolish of me to take the mic after Madam, because according to me, in this country, I think so after Mr. Narendra Modi, if anybody could hold the mic and really talk to the people, it's Mehbooba Ji. So for me to say anything is... I was traveling in Kashmir. I've been doing this since 2007.
extensively have traveled, and the story what Sargoshia is, it is about Kashmir, it is about Kashmirians, the simple people of Kashmir living over there. And when we traveled over there, जैसे मैम ने कहा कि आपको वहाँ आना चाहिए या आना पड़ेगा जानने के लिए, यहाँ बैठे बैठे सवाल फेंक के हम कश्मीर, जम्मू लद्दाख, वहाँ के इंसान, वहाँ के कल्चर को नहीं समझ सकते हैं. So when I traveled there and what I experienced, what I saw, what I felt, the way I was treated, this is what Sargoshia is all about. It's a very, very humble tribute from Bollywood, because Bollywood always loved Kashmir. From 60s, 70s, 80s, हमने बहुत प्यार किया है कश्मीर से, और कश्मीर ने हमें बहुत कुछ दिया. हमारी खूबसूरती बॉलीवुड की कश्मीर थी, तो हमने वही रिवाइव करने की कोशिश की, पर इट वॉज नॉट पॉसिबल विदाउट द सपोर्ट ऑफ जे एन के टूरिज्म, फारूक शाह साहब, महमूद शाह साहब. बिलीव मी मैम, इन लोगों ने बहुत हमें हेल्प किया है. मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका कि आज ये फिल्म कम्प्लीट है, एंड 5th of May इंशाल्लाह वी विल रिलीज इट ऑल ओवर इंडिया. एक छोटा सा मैं एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँगा. वो शूटिंग फॉर टेलीविजन, एक पायलट था कादर साहब, कादर खान साहब के साथ हमारे कुछ सीन्स थे, तो बिटवीन द सीन्स आई टोल्ड हिम कि आई हैव दिस आइडिया एंड आई वांट टू शूट दिस मूवी. थीसिस प्रोड्यूस करोगे? ऐसा था पहले चार गाली दी और कहा कि बेटा ये हमारी इंडस्ट्री है, इसमें जब प्रोड्यूसर प्रोड्यूस करने निकलता है उसके पीछे 15 लोग होते हैं, और जब सेंसर तक फिल्म जाती है तो वो अकेले खड़े रह जाते हैं. आप सब समझते होंगे, बट आई बीन सो फॉर्चुनेट कि फिल्म जा रही है सेंसर तक, और अलोक जी, फरीदा जी, हमारी सारी टीम, विजय भाई, नासिर भाई, शाहबाज भाई, हमारे सारे टेक्निशियन, और तो और इवन महुआ जी हमारे साथ खड़ी है. I wouldn't take more time, and I would please request Mehbooba ji to launch the first book of Sargoshia. Iska aagaaz yahi kare, and inshallah anjaam Allah will take care of you. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother.
मैं जेएन के बैंक के सीईओ का किरदार निभा रहा हूँ और ये फिल्म जो है ये कश्मीर बेस्ड है। बेसिकली इसका पूरा बैकड्रॉप जो है वो कश्मीर है और पूरी फिल्म कश्मीर में शूट हुई है, मतलब पहले फ्रेम से लेके आखिरी फ्रेम तक। चार दोस्तों की कहानी है ये और ट्रैवल फिल्म बोल सकते हैं आप इनको। और इसमें कोई टेररिज्म नहीं है, कोई नेगेटिविटी नहीं है, पूरी फिल्म जो है सिर्फ पॉजिटिव है। पॉजिटिव लोग, कश्मीर के लोग, तो कश्मीर के लोगों की नज़रों से ये फिल्म। यार बड़ा मज़ा आया। और जो सब बातें बकवास है जो आप देखते हैं न्यूज़ में, इट वॉज़ वेरी सेफ, वेरी इंजॉयबल और बहुत मज़ा आया। यार उनके साथ काम करना इज लाइक बहुत मज़ा आया, बहुत सीखने को भी मिला। ग्रेट एक्सपीरियंस टू बी वर्किंग विद देम। म्यूजिक में सिर्फ दो ही गाने हैं और जैसे आपने अभी देखा एक गाना और एक और गाना है। कश्मीर पे बेस्ड है फिल्म कि किस तरीके से वहाँ से लोग चले गए थे एक ज़माने में और किस तरीके से जब उन्हीं के बच्चे वापस कश्मीर जाते हैं तो उन्हें लगता है कि ये बहुत ही गलत हुआ जो भी हुआ और कैसे वो अपनी जड़ों से वापस जुड़ते हैं, यही कहानी है इस फिल्म की। जब हमने शूटिंग की तब तक बहुत ही खूबसूरत माहौल था और बहुत प्यार मिला हमें, बहुत सम्मान मिला, बहुत इज्जत मिली, लोगों ने सर आँखों पर बिठाया। ये कहीं कुछ छोटे मोटे ऐसे हादसे हो जाते हैं ना, उसको बहुत फैला बड़ा चढ़ा के लोग कह देते हैं, लेकिन वो लोग चाहते हैं कि हम जाएं वहाँ जैसे हम चाहते हैं कि वो मेन स्ट्रीम में आए। ऐसा कुछ नहीं है, ये शुभा है आपकी, आप लोग ही बल्कि मीडिया वाले इसको ज़्यादा फैलाते हैं। ये बड़ी दुखद बात है कि वहाँ थिएटर्स नहीं है, लेकिन अब ये चलन शुरू हुआ है, हमने शुरू किया है और लोग भी जा रहे हैं, बड़े बड़े प्रोड्यूसर्स वहाँ जा रहे हैं अपनी फिल्म शूट करने। तो मैं समझता हूँ कि अब आगे चल के इन फ्यूचर एक ये अच्छा एक शगुन है, थिएटर्स भी वहाँ दोबारा खुलने चाहिए और खुलेंगे, जम्मू में तो हैं, तो ये अब अच्छी शुरुआत है और सब अच्छा ही अच्छा होगा। अभी फिलहाल यही मेन है। Shibran, all the best, and I thank him. Because of him, Kashmir dobara dekhne ko mil raha hai, aur I congratulate and I thank Mehbooba ji for giving us promises and all that, and I'm sure people will go back to Kashmir. Sir, aap batai jaise pehle industry mein aapne pehli baar kab shooting kiya tha Kashmir mein, aapko kuch yaad hai? Main to yaar meri pehli picture kya, har picture hum log jaate the Kashmir, and I have done more than 100 pictures in Kashmir. Trailer was very nice and all the best to Imran and entire team of Sargosia. Imran ne bahut bada kaam kiya, ek film banayi wo bhi Jammu Kashmir mein jaake, and I'm so glad that Jammu Kashmir entire tourism and ministry is supporting him. मैं चाहूँगी सब जाके वो फिल्म ज़रूर देखे क्योंकि उसकी वो जर्नी है कि जब हम जम्मू कश्मीर जाते हैं तो वहाँ का एक्सपीरियंस होता है। ऑल द बेस्ट एंड यू ऑल मस्ट गो एंड वॉच सरगोशिया। बात कर रहे हैं, मैंने तो 98 में वहाँ पे जाके शूटिंग की थी। मन का एक गाना देखा होगा आमिर खान और मनीषा कोहरा को लेकर मैंने वहाँ शूटिंग की थी, तो कोई ऐसी मुझे लगता नहीं, मुझे तो कोई डिफिकल्टी नहीं आई, मैंने आराम से शूटिंग की। इतने बड़े एक्टर्स के साथ, मनीषा और आमिर के साथ, और हम लोग सौ आदमी अक्रू गए थे, हमको कोई तकलीफ नहीं आई, तो मुझे तो कोई शिकायत नहीं है। इनफैक्ट हमारा बहुत अच्छे से ख्याल रखा गया। हम लोग बहुत प्यारे हैं वहाँ के, बहुत ही प्यारे हैं, और
और हमको तो बहुत अच्छे से ट्रीट किया और हमको कोई शिकवा नहीं, कोई शिकायत नहीं, और मुझे लगता है सबको जाना चाहिए शूटिंग के लिए। अभी तो इस वक्त तो हम ये फिल्म के बारे में बात करें, अभी मैं बना रहा हूँ टोटल धमाल पार्ट 3 ऑफ धमाल, तो अभी सब डिसाइड हो रहा है मैं आपको बता। पहले तो जानना चाहेंगे कि हम सभी यहाँ पे प्रेजेंट हैं, सीएमजी भी यहाँ पे प्रेजेंट हैं, कश्मीर के प्रमोट करने के आप भी यहाँ पे हैं, इनका ट्रेलर दिखाया गया, गाना भी दिखाया गया, आप यहाँ पे प्रेजेंट हैं, क्या कहना चाहेंगे और क्या ठीक होता है आपका जब इस तरह से आप ब्यूटीफुल वादियाँ देखते हैं, आप भी वहाँ पर गए? ये तो हमारा काम है फिल्म इंडस्ट्री, हम जो प्रोड्यूसर्स हैं, डायरेक्टर्स हैं, हम तो ढूंढते हैं कि आप कोई अच्छी लोकेशन मिल जाए, क्योंकि जब हम कहानी लिखते हैं, सीन्स लिखते हैं, स्क्रीन पे लिखते हैं, तो उसके बाद एक प्रोसेस होता है कि इसको कहाँ शूट करें, और जैसे अब कश्मीर प्रमोट हो रहा है, ये तो मतलब हमारे प्रोड्यूसर्स के लिए एक बोनस हो गया है, क्या हम जाके हिंदुस्तान का जो ताज है कश्मीर, हाँ वहाँ जाके हम लोग शूट कर पाए। कन्वीनिएंट 2.5 hour ड्राइव फ्रॉम बॉम्बे एंड वी जस्ट रीच। या सर जी, वहाँ थिएटर की काफ़ी कमी है अभी भी, मतलब वहाँ पे उतने थिएटर नहीं रखते और टाउन या शहरी सिटीज में, तो उसके लिए क्या? नहीं वो तो आई सपोज वो होगा, बट जम्मू में है, सी जम्मू कश्मीर इज वन स्टेट, जम्मू इज गॉट थिएटर्स, उधमपुर इज गॉट थिएटर्स, भाई कटरा इज गॉट थिएटर्स, श्रीनगर में नहीं है लेकिन इंशाल्लाह खुल जाएंगे, लद्दाख इज गॉट थिएटर्स, सो द स्टेट इज वन, जम्मू कश्मीर लद्दाख इज वन स्टेट, सो वी हैव मोर देन 15 थिएटर्स ओवर देन, बॉलीवुड इज लव्ड एंड पीपल गो एंड सी द मूवीज। सो देखो, मुझे सिर्फ बहुत सिंपल लगता है कि हम एंटरटेनर्स हैं और हम एंटरटेन करते हैं लोगों को, जो भी आप मीडिया, जो भी इंफॉर्मेशन ट्रैवल होती है वो पॉजिटिव होनी चाहिए, हाँ बस वही है आपसे रिक्वेस्ट कि आप कोई नेगेटिविटी नहीं होनी चाहिए, एक लोगों का प्यार है वहाँ, वहाँ के जो लोग हैं वो बिल्कुल हमारी तरह है, उनको भी शौक है जाके फिल्में देखना, जो जैसे हम देखते हैं फिल्में, मतलब मैं मोर देन अ प्रोड्यूसर और डायरेक्टर या एक इंडस्ट्री का बंदा मैं अपने आप को नहीं मानता हूँ, मैं अपने आप को एक ऑडियंस मानता हूँ, और मैं भी जाके मज़े लेता हूँ जब किसी की फिल्म लगती है, तो मैं हम लोग भी चाहते हैं क्या वहाँ के जो लोग हैं, वहाँ की जो आवाम है, वहाँ की जो ऑडियंस है, ज़्यादा थिएटर्स खोले, उनको भी मज़ा आए, उनको भी हमारी फिल्म देखने को मिले, तो ये सब everything, all information should be carried in a very positive manner. Sir, security concept भी काफी होता है कि वहाँ जाके लोग को लगता है कि वहाँ पे कितनी सिक्योरिटी है, लेकिन लोग को वहाँ जाना तो चाहिए ना, वहाँ लोगों को मतलब वही है, इसलिए मैं वो कह रहा हूँ कि everything should be done in a very positive manner. आप अगर आप ऐसे सवाल पूछेंगे कि आप वहाँ सिक्योरिटी प्रॉब्लम्स है, तो चलो दैट मस्ट बी अ बॉर्डर स्टेट एंड दे मस्ट बी हैविंग सम कंसर्न्स, बट ऐसे तो हम लोग ने अभी कोई कुछ ऐसे इंसिडेंट सुने नहीं है विच आर वेरी कंसर्निंग, एंड आई थिंक इट्स ओपनड अप वहाँ भी आजकल बॉम्बे पिछले भी डायरेक्ट फ्लाइट्स है, मैं वहाँ दो बार जा चुका हूँ एंड आई हैव नॉट फेल्ट एनी थिंग, सो आई जस्ट फील दैट इट शुड बी डन, इट शुड बी इनकरेज्ड एंड एज अ टूरिस्ट स्टेट एंड पीपल शुड विजिट कश्मीर, क्योंकि मतलब मैं चाहूँगा कि मैं कि मेरे बच्चे जो है वो कश्मीर को विजिट करें, एंड आई हैव सर सर एक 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 आखिरी सवाल ये कि जैसा कि अभी भी स्टेज पे महबूबा जी ने कहा कि हम चाहते हैं कि जम्मू कश्मीर का बॉम्बे में सलमान खान को बनना चाहिए और हम पूरी कोशिश करेंगे, आप उनके भाई हैं, जब आप इस तरह की चीज़ें सुनते हो तो क्या टेक होता है आपको, आप क्या कहना चाहते हैं? वो एक्चुअली सलमान भाई का कॉल है, मतलब एक सेकंड आई जस्ट एक्सक्यूज सर फॉर जस्ट अ मिनट बट सलमान भाई हिंदुस्तान के ब्रांड एम्बेसडर है, इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर है, तो मतलब जम्मू कश्मीर तो हिंदुस्तान में आ गया, इट्स अ पार्ट ऑफ अस। थैंक यू सो मच। 7 6 5 4 3 2 1 You'll never have the secret stone. Oh, this you crazy mother. Oh,